together and we tried our best to struggle for each other, to help each other. Our condition is that we are deprived from our right, the right which is constitutionally given to us. Due to our ignorance, due to our simplicity, all the rights given to our communities, given to us, is snatched away by the intellectual people, by the ruling people, by the ruling clans. So, I would like to request all the Borok brothers and sisters to keep fighting for our right and for our cause. The day we leave fighting, that very day we will finish from this world. We Borok people were started struggling for separation since 1967. 50 years have passed, but we are continuing our struggle. And I hope you people, the Borok people, are also fighting for the last so many years. And let us continue our fight. The right to any community, to any nation, is not given on free. Whether it is state or any kind of right, that cannot be, that is not given as free gift to anybody. So for that, we'll have to fight, we'll have to struggle, we have to move for this kind of right. And that's why whatever trouble, whatever this dissolution has come to us in front of us, but we are still continuing our struggle. We are continuing our sacrifice. Unless we fight, we'll get nothing. Now, the elections in Tripura is in front. Just before election, so many political parties may come and talk to you with nice things. Maybe BJP come to meet you and may make false promise that you give us help, and instead of that help, we'll give you Tripura land. The Congress may also come and promise like this. And the CPM, who is ruling this Tripura for the last so many years, you know better than us what's their characteristics. We cannot depend on these political parties, whether it is Congress or BJP or CPM. They never do in favor of us. So we should stand against them. We should not believe in whatever they speak. We cannot trust them. So I would like to request all the leaders, especially the youth, women, and general body of IPFT, not to believe in these political parties. We have to stand on our own. I know there are some political parties among the tribal people. So we must unite. Among the tribal people, there may be some political parties, but we should be united, especially the political parties of the tribal people. We should be united and fight against the national parties. We can never trust them. We cannot live with them. We cannot work with them together, because they are treacherous, they are traitors, they cannot
they can never do good things to the tribal. Before last 2014 parliamentary election, many BJP leaders met borough leaders, including APSU, and they promised that if the BJP is voted to power in Delhi, they would give Borderland state and they would problem the Gorkhaland state, they solved the problem of Gorkhaland state. So our people supported BJP, voted for them, and they're now in Delhi for the last 3 years. But during the last 3 years, they have not mentioned even a single word about Borderland, about Gorkhaland. They forgot. They are now doing quite opposite to what they promised. The Congress also in the same condition, they can never do for the betterment of the tribal people. So you can never trust them, whether it is CPM or Congress or BJP. We can never trust them. We should stand at our own. We should fight at our own. ADC is a six-seater soprano, and the land of the six-seater area belong to totally of the tribal people. So our people, I would like to request our people, Barak people and other tribal, please do not sell land to the non-tribal. Please do not allow non-tribal to enter within ADC. We are fighting for land and all the tribal people, all the indigenous people of the world, they are fighting for three things: land, forest and water. Without land, without forest resources, without water or the rivers, the tribal people cannot live. We have to survive, we have to live on these three things. So for these three things, the indigenous people of the entire world is fighting. But the present government, whether it is in Tripura or Assam or in Bihar or anywhere else, the present government is trying their best to drive away the tribal people, to drive away the indigenous people from the forest. They are trying best to drive away the tribal people from their respective lands. So we should be careful. We should never sell our land to the non-tribal people and unauthorized people. So whatever we're fighting, Boro or other tribals, we're fighting for land, we're fighting for forest, we're fighting for right over land, rivers, water resources and forest resources. We cannot keep away from these things from our everyday life. Many of our Barak brothers may be in BJP, they may be in the CPM, some of them may be in the Congress. They may think that we are in National Party. There will be no harm to us. But if they're thinking so, it is, they are in the full paradise. We should know and identify the enemies
Today you may be in the national party, but that national party will not serve your community, your people. You may individually can live, but you cannot live individually keeping your identity unless your brothers and sisters are driven away from your land. So I would like to appeal those brothers, those tribals who are feeling safe and satisfied for being the member of national parties, please do not forget your communities. Do not forget your people. Do not neglect to fight for your rights. Do not be satisfied to be in national parties. That will not serve you. That will not serve your communities. We have to leave because this is our land. This land is belonging to our forefathers. We have to live herein. Not only to live, but we have to control. We have the authority to administrate of this land. So for that, we need a separate state. A separate state under the provisions of Article 2 and 3 of the Indian Constitution. We have to live with our own identity. We want our land to be protected under the provision of the Indian Constitution. We want to live with dignity and honor under the provision of the Indian Constitution. And we have to fight for that. We have to keep fighting unless we achieve our objective. So, I would like to request all the brothers and sisters to keep the spirit of our fighting, to keep courage of our fighting. We should not lose our heart. We should not be disheartened. To achieve a separate state, we may have to fight for long. We should be prepared for that. We should prepare for fighting for 1,000 years. We should not dishearten ourselves. But for that, we have to be united. United among ourselves, united with the people of other side who are struggling for the same cause. So I would like to request all the leaders of Borok organizations to have coordinate with us, to coordinate with the different organizations who are fighting in different parts of India for separate state. And if we have coordination, solidarity, unity for the cause, we can give much pressure to the government of India, and the government of India will have to bow down on our pressure. So I would like to request all the brothers to fight till the last drop of our blood. Thank you. Thank you very much to our sir, Honorable Govinda Basumatari ji, distinguished guest president, and NDFB for your delivering a valuable message, valuable speech. Now I'd like to request our chief guest, Honorable Pramod Burro,
President Apso, please come ahead and share and deliver short speech. Thank you. End of IPFT and all the central leaders of IPFT, leaders of IWFT, YIPFT, ATISA, TPB and other brother organizations, and my respected elders and Boro brothers and sisters and friends. First of all, I also extend my hearty love and respect to all of you from Bodo community of Assam. मैं पहले ये बोलना चाहता हूँ कि हमारा बोडो लोगों की तरफ से ये टेम्परल लैंड का जो मांग है इसमें हार्ट एंड सोल सपोर्ट है। जब तक टेम्परल लैंड नहीं बनेंगे आपके साथ साथ हम लोग भी लड़ेंगे। क्योंकि हम चाहते हैं कि आप लोग अपना संस्कृति, अपना भाषा, अपना परिचय, अपना अधिकार लेके जिए और इंडिया में कोई बिछड़े हुए नहीं कि आगे आके हर नागरिक जैसे जीते हैं, हर समुदाय जैसे जीते हैं, हर जाति जैसे जीते हैं, ऐसे ही आप लोग भी जिए ये हम चाहते हैं। ये जो लड़ाई है, ये जो संघर्ष है, काफी दिनों से बातचीत चल रहा है। कुछ दिन पहले आप लोग ने ब्लॉकेट किया था नेशनल हाईवे एंड रेलवे, उस समय पर मैं आप लोग के लीडर मेवार कुमार जमातिया से बातचीत कर रहे थे। वो दिल्ली में गया हुआ था, उसके साथ मैं जुड़ा हुआ था, मैं आप लोग का मूवमेंट देख रहा था। तो उस समय जो बोला गया था कि यहाँ के चीफ मिनिस्टर ने बोला कि टेम्परल लैंड का मांग जो है वो रिलेवेंट नहीं है, ये इरिलेवेंट है। मैं बोलना चाहता हूँ वो उन लोगों के लिए इरिलेवेंट है जो इस मुद्दे को नहीं जानते हैं, इस इश्यू को नहीं जानते हैं। वो उन लोगों के लिए इरिलेवेंट है जो इन नागरों के ऊपर जिसका प्यार नहीं है, जिसका सम्मान नहीं है, जो अपनापन महसूस नहीं करते हैं, उनके लिए ये मुद्दा इरिलेवेंट है। तो अगर यहाँ के चीफ मिनिस्टर वो सोचते हैं कि मैं ये पूरा त्रिपुरा स्टेट का मैं चीफ मिनिस्टर हूँ, ये सारा नागरिक मेरा नागरिक है, मैं इन लोग का चीफ मिनिस्टर हूँ, तो ये जो बात आपने बोला है ये गलत बात बोला है। क्योंकि आपने जब चीफ मिनिस्टर बना इस राज्य के, तभी आपने स्वेयर इन किया कि मैं संविधान के हर शब्द को, संविधान की हर बात को मेरा दिमाग में रखते हुए काम करेंगे और मेरा नागरिक को हर अधिकार मैं इन लोग को देंगे, ये आपने स्वेयर इन करके चीफ मिनिस्टर बना है। अभी अगर यहाँ के ट्राइबल लोग, बोरो को लेकर यहाँ के जितने भी ट्राइबल लोग आपके जो सिस्टम है, जो रूलिंग है, जो रूल है, इससे अगर सहमत नहीं है, खुश नहीं है, इसके लिए रेस्पॉन्सिबिलिटी आप है। इसके लिए रेस्पॉन्सिबिलिटी ये लोग नहीं है। अभी ये लोग सड़क पे आए हैं, रेलवे ट्रैक पे आए हैं, बंद किया है, किस लिए किया है, ये बात समझना आपका रेस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी बनता है। ये कोई बंगाली और बोरो के लड़ाई नहीं है। अगर ये कोई सोच रहा है कम्युनल फीलिंग लेके कि यहाँ बोरो लोग लड़ाई कर रहा है, हमारे खिलाफ लड़ाई कर रहा है, नहीं है ना। हम लोग बोधो आसाम में आसामीज के खिलाफ लड़ाई कर रहा है, ना गोरखालैंड में गोरखा लोग बंगाली के खिलाफ लड़ाई कर रहा है, ना विदर्भ में कोई मराठी लोग किसी और के खिलाफ लड़ाई कर रहा है। ये किसी समुदाय का लड़ाई नहीं है,
ये लड़ाई है सिस्टम से, जो सिस्टम होते हुए भी, जो संविधान में होते हुए भी, जो सिस्टम में है, सत्ता में है, जो रूलिंग में है, जो हक देना था उसको नहीं दे रहा है, उसके खिलाफ ये लड़ाई है। तो इसीलिए मैं अपने बोरो भाइयों बहनों को भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, आप लोग भी अगर आपके दिमाग में बेंगोली के खिलाफ कुछ है तो इसको आप लोग दूर कीजिए, क्योंकि हम लोग बेंगोली के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं। अगर कोई बेंगोली हमें इज्जत नहीं करते, प्यार नहीं करते, हमें घृणा करते हैं, हेट्रेट करते हैं, तो उनका जो दिमाग है वो आप लोग बदल लीजिए, क्योंकि हमें घृणा करके, हमें नफरत करके, हमें डोमिनेट करके, हमें एक्सप्लॉइट करके आप लोग को कुछ मिलने वाला नहीं है। दुनिया में सब कुछ जीने का हक है, वो जो भी हो किसी को भी जीने का हक है दुनिया में, और ये हक अभी हमारे लिए, इंसान के लिए सिर्फ नहीं है, जानवर के लिए, पेड़ पौधे के लिए, नदी के लिए, सबके लिए दुनिया में हक है। और ये हक को जो नहीं समझते हैं वो अपने आप को लीडर कहने के लायक नहीं है। तो इसीलिए हम लोग उन लोग को तभी लीडर मानेंगे, मोदी जी हो, मानिक सरकार हो, जो अपने नागरिक का समस्या को वो लोग समझेंगे तभी वो लोग को हम लोग लीडर मानेंगे। अगर वो लोग ये मानते हैं, ये चाहते हैं कि हम लोग उनको माने, उनको रेस्पेक्ट करें, उनको ऑनर करें, उनके बात रखे, उनके जो बोली है, बात है, उनसे चले, तो वो लोग भी हमारा बात मानना चाहिए, तभी हम लोग उनके बात मानेंगे। तो अभी ये जो मुद्दा है, ये किसी लीडर का रिलेवेंट इरिलेवेंट बोलने से ये मुद्दा सॉल्व नहीं होगा, ये हल नहीं निकलेगा, इसका हल निकलना ही होगा। अगर कोई बोलेगा कि त्रिपुरा बहुत छोटा राज्य है, इसको दो राज्यों नहीं बना सकते, भारत संविधान में ऐसा लिखा नहीं है। सिक्किम राज्य है, सिक्किम बहुत छोटा राज्य है, आपने बना दिया, हमने नहीं बनाया, भारत सरकार ने सिक्किम राज्य बनाया जो 8000 स्क्वायर किलोमीटर है। गोवा एक छोटा राज्य है, आपने बनाया, हमने नहीं बनाया। अगर आप गोवा को बना सकते हैं, सिक्किम को बना सकते हैं, तो यहाँ टाइपरा लैंड क्यों नहीं बना सकते? क्या गलती किया कोकबोरोक ने, क्या गलती किया यहाँ के ट्राइबल ने, जिसका अपना भाषा है, जिसका अपना संस्कृति है, जिसका अपना रीति रिवाज है, सब कुछ है, क्या गलती किया हम लोगों ने? हम किसी का हक नहीं छीना, यहाँ के कोकबोरो लोग ने, यहाँ के ट्राइबल्स ने किसी का हक नहीं छीना, आप लोग ने हमारा हक पे इनक्रोच किया है। आप लोग हमारे मेहमान है, आप लोग हमारे मेहमान है, लेकिन हम मानवता को, ह्यूमैनिटी को रेस्पेक्ट करते हैं, हम वैल्यू देते हैं, इसीलिए हमने आपको कुछ नहीं बोला। आप आया है, यहाँ रहा है, आप यहाँ का हवा पानी सब कुछ इस्तेमाल किया है, आप कीजिए, आप मेहमान की तरफ रहिए, लेकिन इतना भी जरूरत मत कीजिए कि आप हमें ही खत्म करके आप जीना चाहते हैं, ये कभी मुमकिन नहीं होगा। आप अभी नहीं होगा, बाद में भी नहीं होगा, कभी नहीं होगा। तो इसीलिए अभी टाइपरा लैंड बनाने से किसी का नुकसान नहीं बनेगा, क्योंकि टाइपरा लैंड बनने से यहाँ बेंगोली कल्चर खत्म नहीं होगा, टाइपरा कल्चर आगे आएगा। टाइपरा लैंड बनाने से यहाँ बेंगोली भाषा का खत्म नहीं होगा, यहाँ टाइपरा का भाषा आगे आएगा। अगर दुनिया में किसी का भाषा आगे आए, किसी का रीति रिवाज जिंदा रहे, किसी का कल्चर आगे आए, इसमें क्या इतिहास है, किसी का क्या नुकसान है? वही तो बोलते हैं अभी इंडिया में क्या है, डाइवर्सिटी है, मल्टी कल्चर, मल्टी लैंग्वेज, यही तो इंडिया के बाखूबी है। आप लोग तो बोलते हैं, राजनीतिक नेता लोग ही बोलते हैं, एक इंडिया एक गार्डन है। अगर गार्डन में एक एक फूल को, एक एक पौधे को आप तोड़ देंगे तो ये गार्डन कैसा रहेगा? ये गार्डन हो नहीं रहेगा, और इसके लिए रेस्पॉन्सिबिलिटी आप लोग को लेना होगा, इसके लिए रेस्पॉन्सिबिलिटी आप लोग को ही लेना होगा। तो इसीलिए दोस्तों, हम बोडो लोग की तरफ से आपके जो लड़ाई है, आपके जो मूवमेंट है, इसमें सपोर्ट हमारा हमेशा रहेगा, लेकिन तरीका थोड़ा बदलना होगा, आप लोग को भी, हम लोग को भी। कुछ दिन पहले जब आप लोग ट्रेन रुके थे,
जब नेशनल हाईवे रुके थे मैं बोडोलैंड से सोच रहा था कौन सुनेगा आपके बात, क्या असर पड़ेगा दिल्ली में, क्योंकि आप लोग ईस्ट सबसे पूर्व तौर के कोने में है। आप लोग यहाँ आप एक महीना ट्रेन रुकने से भी दिल्ली का कुछ फर्क नहीं पड़ता है, एक महीना रेल रुकने से भी दिल्ली का कुछ फर्क नहीं पड़ता है, हमारा बोडोलैंड में रुकने से थोड़ा फर्क पड़ता है। तो ये दिल्ली को कैसे जगाएंगे हम लोग? एक बार सुभाष घिसिंग ने बोला था, दार्जिलिंग के लीडर, वो क्या बोला था, दिल्ली ऐसा चीज है, आप कुकर जानते हैं, खाना बनाते हैं हम लोग कुकर में, हम लोग खाना बनाते हैं, खाना पक जाते हैं, खाना पकने के बाद अगर आप कुकर को वही रख देगा कुकर जल के राख हो जाएगा, लेकिन दिल्ली ऐसा चीज है फिर भी गर्म नहीं होता है। अभी आप देखिए हमारा राजनीति कैसा चल रहा है, यहाँ सीपीएम बोलता है हम लोग सर्वहारा का दल है, जो बिछड़े हुए लोग डाउन ट्रूडन लोगों का हम लोग ऑर्गेनाइजेशन है। तो आप लोग तो कोक लोग तो डाउन ट्रूडन है, आप लोग तो भाषा पीछे है, आप लोग एजुकेशन पीछे है, इकोनॉमी पीछे है, आप लोग को तो देखना है। वहाँ बीजेपी बोलता है सबके साथ सबके विकास, दिल्ली में बोलता है नरेंद्र मोदी सबके साथ सबके विकास। अगर सबके साथ सबके विकास, आपका आवाज क्यों नहीं सुन रहा है, आपका आवाज क्यों नहीं और उन वहां तक पहुंच नहीं रहा है? यहाँ बीजेपी कोई हाई नहीं क्या? यहाँ तो बीजेपी है। मैं कुछ दिन पहले पेपर में देखा वो लोग सोच रहा है 2018 में त्रिपुरा में बीजेपी का सरकार बनेगा, एक के बाद एक सारा इंडिया को वो लोग एनगल्फ कर लिया, उन लोग का हाथ में ले लिया वो लोग। वो ठीक है, आप चलाइए, कांग्रेस चलाएगा, बीजेपी चलाएगा, सीपीएम चलाएगा, आप लोग चलाइए, लेकिन आप लोग का जो तरीका है वो तरीका बदलना होगा, क्योंकि ये देश किसी का बाप का देश नहीं है, ये किसी का संपत्ति नहीं है, किसी का पिता का संपत्ति नहीं है, किसी का माई बाप का ये संपत्ति नहीं है, ये देश नागरिक का है, हम लोगों का है, हम सब लोग का है। मानिक सरकार का इस देश में जितना हक है, ये कोकबोरो एक एक लोगों का इतना हक है। डिफरेंस ये है, मानिक सरकार चीफ मिनिस्टर है, आप आम आदमी है। नरेंद्र मोदी का इस देश में जितना हक है, हर कोकबोरो यहाँ का ट्राइबल लोगों का उतना हक है। डिफरेंस ये है, नरेंद्र मोदी आज प्राइम मिनिस्टर है, आप आम आदमी है। तो आप लोग दिल छोटा मत कीजिए, हमारा तरीका बदलना होगा। कुछ भाइयों ने बोला मीडिया में हमारा बात नहीं आते है, ये बात भी आएगा। मीडिया किसका है बोलने में, तो बोलता है फोर पिलर है मीडिया, फोर पिलर जो इंडिया को चलाने का, जो 1, 2, 3, 4 पिलर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी, ये सब लेके जो पिलर बनता है, मीडिया एक पिलर है। लेकिन आज इंडिया का डेमोक्रेसी ही आ गई, अभी सही नहीं है तो मीडिया कैसे आप क्या उम्मीद करते हैं? वो मीडिया का जो मालिक है वो भी कोई पार्टी का होगा, कोई कांग्रेस का होगा, कोई बीजेपी का होगा, कोई सीपीएम का होगा, लेकिन आपके हाथ में तो मोबाइल है, आपके हाथ में तो इंटरनेट है, आपको कौन मना कर सकते हैं? अभी आपका हाथ में मोबाइल है, हर एक के हाथ में एंड्रॉइड फोन है। आप लोग लिखिए नरेंद्र मोदी के ट्विटर पे लिखिए, फेसबुक पे लिखिए, हर सुबह एक मैसेज नरेंद्र मोदी के ट्विटर पे त्रिपुरा त्रिपुरा लैंड से जाना चाहिए, सर हमें त्रिपुरा लैंड चाहिए। हर सुबह अमित शाह जब मोबाइल खोलेगा, अमित शाह के मोबाइल के फेसबुक में ट्विटर में जाना चाहिए, अमित शाह जी हमें त्रिपुरा लैंड चाहिए। हर सुबह मानिक सरकार अगर देखेंगे, उनका ट्विटर खुल के देखेंगे, सोशल मीडिया देखेंगे, उसमें देखना चाहिए सारा हमें त्रिपुरा लैंड चाहिए। आपको कौन मना कर रही है? आप कैसा जीना चाहता है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप गुलामी बन के जीना चाहते है या आप राज करना चाहते है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। हम कैसे जीना चाहते हैं? हम गुलामी बन के जीना चाहते हैं या हम मालिक बन के जीना चाहते हैं? हमें खून रुक रहा है। आप लोग सोचिए, आपके पास भी ताकत है, आपको कोई रुक नहीं रहा है। मुझे दुख आता है, कोई प्रोफेसर मिलता है हमारा त्रिपुरा से, कोकबोरोक से, गुवाहाटी में मिलता है, बाहर मिलता है, उन लोग को पूछता हूँ मैं क्या चल रहा है मोब में, उन लोग के दिमाग में कुछ है नहीं। आप नौजवानों को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, आप प्रोफेसर बनिए, ऑफिसर बनिए, मंत्री एमएलए बनिए, अगर आपका जाति ही नहीं रहेगा आप कल कहाँ रहेंगे? यहाँ कोई सीपीएम से एमपी बन के गया दिल्ली में, त्रिपुरा का आदमी कोकबोरो है, वो बात करना डरता है हम लोग से, त्रिपुरा लैंड के बारे में बात करने डरता है, बोडोलैंड के बारे में बात करने डरते हैं,
अरे हमें कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ, संविधान के खिलाफ बात करने के लिए आपको नहीं बुलाया, गैर कानूनी बात करने के लिए नहीं बुलाया। ये सारा बात कानून में है, ये सारा बात संविधान में है। कोई प्रोफेसर बन के बैठा है गुवाहाटी में हमारा बोरोक से, मैं उस दिन बुलाया भैया आइए बात करने के लिए। वो बोला क्या बात है, ऐसा ऐसा है लैंड सेपरेशन इशू पे बात करेंगे, वो आएंगे बोला, वो नहीं आया। वो बोधो में भी है, जो पढ़ा लिखा है पैसा वाला है वो मूवमेंट में नहीं आते हैं। लेकिन आप लोग सोचिए, कल आपका देश नहीं रहेगा, आपका जाति नहीं रहेगा, आपका भाषा नहीं रहेगा, आप कहाँ रहेगा? ये पैसा लेके कहाँ जाएगा, ये ज्ञान लेके कहाँ जाएगा? अभी एजुकेशन को जो नापता है, एजुकेशन को स्केल आउट करता है, जो हम नापता है, उसका एक है सोशलाइजेशन। इफ यू आर एजुकेटेड यू मस्ट बी सोशलाइज्ड। आप अगर सोशलाइज्ड नहीं है तो आपको हम एजुकेटेड नहीं बोलेंगे। एजुकेटेड होना अपने आप को आइसोलेट करना नहीं है। अभी ट्राइबल का जितना भी एजुकेटेड होता है, बड़ा आदमी बनता है, वो खुद आइसोलेट हो जाता है, ये एजुकेटेड नहीं होता है। आप अगर एजुकेटेड है यू मस्ट बी सोशलाइज्ड। जो सोसाइटी का प्रॉब्लम में आप हिस्सा लेना पड़ेगा, आप उसमें पार्ट होना पड़ेगा, तभी हम बोलेंगे आप सोशलाइज्ड है। तो इसीलिए अभी हमारा तरीका बदलना पड़ेगा, हमें लड़ना होगा, हमें वायलेंस नहीं करना है। हमें चाहता है ये ट्राइबल लोग का दिमाग नहीं है, टॉलरेंस नहीं है। मैं कुछ टाइम से देख रहा हूँ, दो घंटा ही हुआ मीटिंग में, आ रहा है जा रहा है, आ रहा है जा रहा है, ऐसा नहीं चलेगा। हमें पेशेंस रखना पड़ेगा, टॉलरेंस रखना पड़ेगा, धीरास रखना पड़ेगा। हमें कोई आग लगा देगा और आग में हम लोग जल के राख जैसे हो जाता है, हमें भी ठंडा करना होगा अपना दिमाग को। कोई हमें नफरत करके, कोई हमें गुच्छा करके, कोई हमें घृणा करके, कोई हमारा कॉन्स्पिरेसी सोचते सोचते उसका दिमाग जल जाने दीजिए, हम लोग मत जलिए। हम लोग सब ठंडा होना पड़ेगा, निराश होना पड़ेगा, दिमाग से काम लेना होगा, दिमाग से काम लेना होगा। आप लोग का लीडर भी यूएनओ में गए है, दिल्ली कहाँ है, ये दिल्ली तक पहुंचना है, हर सुबह दिल्ली तक पहुंचना है। गुजरात में एक दिन में 90 लड़िया इतना वायलेंस किया, एक साल के बाद मूवमेंट ही खत्म हो गया। आपने देखा जाट का आंदोलन हुआ दिल्ली के नजदीक में, हरियाणा में जाट का आंदोलन हुआ, इतना वायलेंस हुआ, दुकान जलाया, घर जलाया, रेप किया, कितना क्या हुआ। उसके बाद एक साल के बाद ये आंदोलन ही खत्म हो गया। हमें ये सबसे कुछ सिखाई लेना है, कभी हमें किससे दुश्मनी करना है, किससे दोस्ती करना है, ये भी सीखना है। अभी दार्जिलिंग में क्या हुआ, गुरखा लैन और बीजेपी, गुरखा जनमुक्ति मोर्चा और बीजेपी एक साथ वो लोग इलेक्शन में खड़ा हुआ था, एमपी जिताया, एमपी जाके मंत्री बना। अभी दार्जिलिंग एक महीने से ज्यादा बंद हो गया, लेकिन उसका रेस्पॉन्स नहीं दिया, ये दोस्ती होने के बाद भी। इसलिए हमें देखना है ये जो बड़ा बड़ा पार्टी है, इससे कब दुश्मनी करना है, कब दोस्त करना है, हमें ये देखना है। हमें कभी भी ऐसा नहीं है, ये लोग हमारा माई दादा है, दोस्ती बन के चलना है, ये लोग अच्छा अच्छा बात बनेंगे, लेकिन आपको देखना है। कभी वो लोग दुश्मनी करने आएंगे, हमें देखना है इसका आवाज में कितना दम है। वो आके आपको डराएगा, हमारा आईपीएफटी का लीडर को डराएगा, सारा लीडर को डराएगा, आप लोग ये कर रहे हैं, हम लोग कार अरेस्ट करके ले जाएंगे, आपको गोली मारेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, आपको डराएगा, लेकिन आपको डरना नहीं है। मैं आप लोग को बोल चुका हूँ हमारा बोधो में 5000 से ज्यादा लोग मर गया, लेकिन हमारा मूवमेंट कमजोर नहीं हुआ, ज्यादा से ज्यादा जोर हुआ मूवमेंट का। हम लोग वायलेंट नहीं करेंगे। अभी आप लोग का यहाँ एक भैया ने बोला था नांगा होके मूवमेंट करना पड़ा, हम लोग उनका नांगा जो डांस है, ये राजनीति लीडर जो का जो नेकेड कैरेक्टर है हम लोग देख रहे हैं। आप लोग गुच्छा से नांगा कर रहे हैं, ये नांगा होके मूवमेंट कर रहे हैं, वो तो अच्छा बात है, आपने वायलेंट नहीं किया, लेकिन इसको ये माननीय सरकार समझना चाहिए। ये लोग गुस्सा में अभी नांगा होके रैली किया है, अगर ये लोग गुस्सा में हथियार पकड़ लेता तो क्या होता, ये देशवासी को सोचना चाहिए। तो इसलिए मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा, हमारा बहुत नौजवान है, आप लोग को अच्छा से शिक्षा लेना है, एजुकेशन लेना है,
आप लोग को दफ्तर बनना है, इंजीनियर बनना है, अच्छा ह्यूमन रिसोर्स बनना है, और आंख से आंख मिला के इंडिया के जो नेशनल लीडर्स है, जो लोग खुद को मेन स्ट्रीम लोग बोलते हैं, उनसे बातचीत करने का, उनसे झगड़ा करने का आप लोग को ताकत जताना होगा, आपको पढ़ना होगा अच्छा से। हमारे लोग मीडिया में आना पड़ेगा, हमारे लोग राजनीति में आना पड़ेगा, हमारे लोग इंटेलेक्चुअल बनना पड़ेगा, हमारे लोग लिखना पड़ेगा, हमारे लोग हर इंटेलेक्चुअल डिबेट में आगे जाके काम करना होगा, तभी हमारा इश्यू सॉल्व होंगे, नहीं तो वो लोग नहीं करेंगे। ये लोग हमें एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे ये लोग हमें एक्सप्लॉइट कर रहा है। एक आके मुसलमान के बात बोलता है, दूसरा आके हिंदू का बात बोलता है, लेकिन करता कुछ भी नहीं है। ना उनके लिए हिंदू है, ना उनके लिए मुस्लिम है, उनके लिए सिर्फ एक ही है, वो वोट है। वो लोग वोट चाहते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो इसीलिए 2018 आपके लिए एक इम्पोर्टेंट ईयर है। IPFT एक अच्छा संस्था है, ये इशू पॉलिटिकल है, आपको पॉलिटिकली लड़ना है। ये इशू ही पॉलिटिकल है, आप पॉलिटिकली लड़ना है, पॉलिटिकली लड़ना है, इसीलिए पॉलिटिकली इकट्ठा होना है। आप लोग इमोशन मत होइए। कुछ दिन पहले एक BJP का नेता ने मुझे बोला था, बहुत सारा IPF के लीडर BJP में ज्वाइन किया, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। वो लोग आके झूठ बोलेगा आपको, कोई आके यहाँ कुछ आपको प्रोपोगेंडा करेगा, लेकिन 2008 में आपको प्रूफ करना है आप कितना अपने जाति को प्रेम करता है, 2008 में प्रूफ करना है। अगर सच में आप अपने बोरोस लोगों को प्यार करते हैं, इज्जत करते हैं, अपने भाषा संस्कृति रीति रिवाज इस दुनिया में बसाए रखना चाहता है, जिंदा रखना चाहता है, 2018 आपके लिए एक मौका है। आप इसमें ऐसा कर सकते हैं, अगर 12 लाख लोग इकट्ठा होके एक बार के लिए वोट डाल के आप लोग, अगर आप लोग का MLA जिताएगा तो CPM आपको सोर के सरकार नहीं बना पाएंगे, BJP आपको सोर के सरकार नहीं बना पाएंगे। एक बार लालू प्रसाद यादव ने बोला था, जब बिहार का चीफ मिनिस्टर था लालू प्रसाद यादव ने बोला था, जब मैं मरूंगा, मैं मरने के बाद, मैं गुजरने के बाद ही झारखंड बनेगा। लेकिन वही लालू यादव जब वो सरकार नहीं बना पाया, अपने हाथों से लिख के झारखंड देना पड़ा। तो कल मानिक सरकार भी यही करेगा, कल मानिक सरकार भी यही करेगा। मानिक सरकार के लिए कोई जाति भाई नहीं है, उनके लिए पॉलिटिक्स सबसे बड़ा मुद्दा है, पॉलिटिक्स ही सबसे आगे है। तो इसीलिए आप मत सोचिए कि ये ऐसा है, वो ऐसा है, वो ऐसा है। दुनिया ऑलरेडी बिक चुका है, और इंडिया का जो राजनीति है इसको अभी आप लोग समझना चाहिए, क्योंकि हम लोग इस इंडिया इंडिपेंडेंट इंडिया का जेनरेशन है। ये जेनरेशन जो नया जेनरेशन है, इनका राजनीति भाषा है, राजनीति मोटिवेशन क्या है, राजनीति का जो कॉन्स्पिरेसी क्या है, राजनीति लोग क्या करते हैं, क्या सोचते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, कहाँ तक सोच सकते हैं, ये अभी सब न्यू जेनरेशन को समझ में आना चाहिए। आप लोग अगर नहीं आया तो आप कोशिश कीजिए समझने के लिए। तो इसीलिए मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा। अभी अपना लोग इतना संख्या में इकट्ठा हुआ, आप लोग का अभी 9th anniversary आज डे है, 9th year हो गया ये मूवमेंट हमारा। 1967 से 50 years मूवमेंट हो गया। ये 50 years में एक बार BSC ऑटोनोमस काउंसिल दिया, एक बार बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल दिया। अभी बोल रहा है बोडो लोग को और क्या चाहिए, हमें जो चाहिए वो दिया ही नहीं, जो मांगा वो दिया ही नहीं, जो नहीं मांगा वो दिया है। अभी बोल रहा है हमें और क्या चाहिए, जो मांगा हमने वो दिया ही नहीं, और पूछ रहा है और क्या चाहिए, हमने जो चाहिए वो दे दीजिए, हम लोग उन लोग को बोल रहा है। और अभी हम लोग देख रहे हैं उनके ताकत धीरे धीरे कम हो जा रहा है, क्योंकि वो लोग गलत है, हम लोग सही है। जो गलत है वो ज़्यादा दिन नहीं टिकता है। आप लोग ये सोचिए, देखिए, जो गलत है वो ज़्यादा दिन नहीं टिकता है, ज़्यादा दिन वो रह नहीं पाता है, जो सही है वो ही चलता है। वो गांधी जी ने भी बोला, ट्रूथ वी मस्ट बी विथ ट्रूथ, हम लोग सच्चाई में जीना चाहिए, किसी को हिंसा नहीं करना चाहिए, अपने रास्ता पे चलना चाहिए, अपने लड़ाई जारी रखना चाहिए। लेकिन ये जो लड़ाई है ये किसी पुलिस के खिलाफ नहीं, किसी CRPF के खिलाफ नहीं, किसी आर्मी के खिलाफ नहीं, किसी जाति समुदाय के खिलाफ नहीं, किसी का खून लेने के लिए नहीं, किसी का जान लेने के लिए नहीं, हमें अपने अपने को जिंदा रखने के लिए, अपना भाषा संस्कृति को जिंदा रखने के लिए लड़ाई है। और आज इस माहौल में, इस सिचुएशन में अगर ये बात किसी का समझ में नहीं आए तो इसको हम कैसे समझाएंगे, इसका तरीका भी आप समझ लीजिए। तो भाई लोग, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा,
फिर से हमारे बौद्ध लोग की तरफ से हमारा प्यार, हमारा जो इज्जत रेस्पेक्ट मैं आप लोग को फिर से हमारी तरफ से देता हूँ और हमेशा रहेगा। आप लोग भी आइए, लीडर लोग के साथ हमारा रिश्ता है। हमारा गोविंद जी ने बोला हम तो काजिन से, काजिन मतलब एक ही है, एक ही खानदान का है, लेकिन दुख ये बात है, सारा बात समझ में आया लेकिन मैं बोल नहीं पाऊंगा। अभी जो भाषण दिया है सारा समझ में आया 100%, लेकिन बोल नहीं पाऊंगा, यही दुख है। मैं कोशिश कर रहा हूँ लास्ट 3 ईयर से यहाँ आने के लिए, लेकिन मैं टाइम निकल नहीं पा रहा हूँ। इस बार फिर कोशिश करूँगा, विंटर में आप लोग के साथ आएंगे, देखेंगे, घूमेंगे, गांव देखेंगे, क्योंकि ये लड़ाई हमारा कल परसों खत्म होने वाला नहीं है, ये लड़ाई लंबा खींचना है और ये नौजवानों को इसके लिए प्रिपेयर करना है। कैसे प्रिपेयर करना है? दारू नहीं पीना है, ठीक से एजुकेशन लेना है। हमारा दिमाग किसी से कम नहीं है, आप लोग ठीक से पढ़िए, हर हाल में पढ़िए। पढ़ने के लिए क्या चाहिए? पैसा नहीं चाहिए पढ़ने के लिए, एसी रूम नहीं चाहिए पढ़ने के लिए, पढ़ने के लिए सिर्फ किताब चाहिए, सनलाइट में भी हम लोग पढ़ सकते हैं। जब तक हम लोग का ये एजुकेटेड लोग ज़्यादा नहीं होगा, ह्यूमन रिसोर्स ज़्यादा नहीं होगा, तब तक हम लोग को डोमिनेट करके रखेगा। जब देखेगा कोक बोरो से 50 IAS आया है, 50 IPS आया है, 50 IFS आया है, कोक बोरो से 500 डॉक्टर आया है, 500 इंजीनियर आया है, सारा इंडिया में आप लोग फैलाएंगे, तब आप लोग को कोई छुपा नहीं पाएंगे। अभी मिजो लोग को कौन रोक सकता है? मिजो को कौन रोक सकता है? तो इसीलिए आप लोग का तरीका आप लोग सोच लीजिए। अभी जमीन का बात बोला, हमारा असम में हर ऑर्गेनाइजेशन बात करते हैं, इंडिजिनस लोग, हम त्रिपुरा, त्रिपुरा लैंड त्रिपुरा के जैसा होना नहीं चाहता, त्रिपुरा में इंडिजिनस लोग को खत्म कर दिया, हम नहीं होना चाहता, लेकिन अभी भी खत्म नहीं हुआ। आप कहां से गिनती करेंगे? जीरो से करेंगे ना 100 से करेंगे? जीरो से गिनती करेंगे तो 100 में आएगा, 100 से गिनती करेंगे तो जीरो में आएगा। अभी तक त्रिपुरा लैंड खत्म नहीं हुआ, आप लोग मत सोचिए। और जो आपका हाथ में है वो बचाए रखने के लिए आप तरीका सोचिए, वो तरीका आप लोग के हाथ में, आप लोग के दिमाग में है, आप लोग के दिल में है, वो तरीका मैं दे नहीं पाऊंगा, क्योंकि यहाँ आप लोग जीते हैं, मैं असम में जीता हूँ। यहाँ का क्या है, यहाँ का परिस्थिति क्या है, सिचुएशन क्या है, मुझसे ज्यादा आप लोग जानते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे जरूरत, सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या है आज के जमाने में? आपका भूमि, आपका लैंड बसाए रखना है, हर हाल में लैंड फर्स्ट। जीतना गया गया, जीतना गया गया, लेकिन जीतना नहीं गया आपके हाथ में है, वो भूमि आपका हाथ में रहना चाहिए हर हाल में, उसके लिए कीजिए। अगर ये भूमि आपका हाथ में रहे, राजनीति आप खुद कर पाएंगे, कल राजनीति आप खुद कर पाएंगे, भूमि आपके हाथ में रहना चाहिए। इसी शब्दों से मेरे जितना भी बुजुर्ग है, लीडर है, सबको मैं सम्मान देके, आप लोग को प्यार देके, फिर से ये बात दोहराते हुए, हर हाल में, हर सिचुएशन में त्रिपुरा लैंड के मूवमेंट में हम साथ साथ चलेंगे, बौद्ध लैंड के मूवमेंट में आप लोग से सपोर्ट हम लोग चाहेंगे, यही बात बोल के मेरा जो यहाँ भाषण है मैं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। จังหวะโอกระพอดิฮินเอ้ยดาลดาลเอ้ยเตซานเน่เอ้ยก็ได้หน่อยแต่ตาเปตะเลนคอมมานเดอร์นุ่มไม่ติงใครด้วยเตซานเน่ยิ่งจมหน้าค่ะบอร์มโนดมอนขยันกันแอนเคาน์เตอร์ใครก็งั้นฉลาดใจคนปรกลามามันจักรียาไอ้ใครฉลาดกันตามันเกลินานาบาร์เน่มาไนทำจำมันเอาไว้ตาคุมาตระโมโก นกคงยังทำซาเจอร์ชิกลาสองวันนกเอ้ยมาลาพังมันนังโมกุไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนบอดอนเน่ผ่านร่างมันนกเอ้ยเรื่องพิจารณาโมกุเอาวันนี้นกเอ้ยนกเอ้ยก็นำมุกไปขายคิดกันคิดมากเลยจ้ากุไอ้ฉันรับผิดชอบจังนั้นมุทักมันยาจะนั่งได้หนอจังนกุ ดูชาวบ้านเองเรื่องบารอดชาดินใครชาชนใครจงมันมันว่าเอาวันนั้นมาได้ชาดินนั่นนายมังค่ะเบียดนามสังดังว่าทำไม
Jadi kumulung lo, jadi Tripralen dah bisa lagi menipar. Omah hai jaga wo, agi wo, jiwa komite, emang ANP jadi amal bang lo, kemang mal orang, kau rup saya tengka, kau itu kebo sini naik tong naik, kebo sini yang naik, an 2010 disini lo. Kup ruga kanto, ang nursing o keran kiro noide tongza, arni hamui kisa painai, haina hainai, ang haina haibuwa, eko nini baranga nuboni wa, arbang ngubu kaija, kaze tini mo, mo tibralen sal palemani sal, ani je sarili wawasta kup hamia, ang agami tes. Agosto 2018 wo, apne songai sini zarati pralena hamdana erobai, haya haya malai yani payda manomai ya, awani bagi nang tini sa tokza ses norobai pay malai pina bagi, emong isoni, ang isoni thani prathana kaja, ya ano, bole ison nung jodi ti pralena hamdagi tonghakai, sini baro do pano jodi nung Saya juga kerana musuh saya, anda tipralen ni, or test doran dengan semua saya kisah tangan ni. Saya perhatian orang saya tu, ang tini payah supaya ang, awal mungkin apa mai, awal jatuh orang tu, nunggu sengkram apa hal tu tengai, gram pahar senggati kita kengka, apa ang tini semua ini kerja saya melaya, kita lagi ada bahasa orang kau kata putih mangsa. Ya, buat takar pada waktu mana? Tini. Agosto 23 tarikh ko sini tibalen dabi sal taklai bai bisisu ko choliwo mo salo chung tini orwo khumulung ne ni pandawo chung oro phaleka I pandawa sini kawung bay asam ni borulen ni rajuri bagai andron kay tongai rok sini ausun ni manggaran presiden promote boru tay NDP ni presiden Gubernur Bosma tadi borok hai supaya kita borok cengno cengke tiba land sanai boru land sanai tay kubuni raja sanai rokbay ceng bahaya kecuali lainai cengno bahaya kecuba sukai nai aw borok kaham kaino tini cengno sarangka hai nai ding sarabo atau cuba cu borok cengno rinai Abi boleh kerja, abah pun boleh kerja. Tapi kau pun kurang. Tini orang wa, cengnuka, cengno tak kalah ni. Istri agus, agar telawa, khanyani dilia, piaba, tini kumulung wa, mau je, asuk, tini 30-40 ribu, orang kutumja. मरोन हार्टोल मानिक सरकार जे आगोरतलावो जगारिया भानो छराती प्रावो तिवाले ने दाबिनो कसनाने प्रोक्ते मानुगलिया प्रोक्ते मानिया इने मोस महाकुथुम मने आपना प्रमाण खाईरिका ताकुब खुरो ताकुब खुरो Ani kau melalui angs Sumatera, inta poin sasnai Banglabai, abangka, kendro, sorkar, IPFP ke, tuwalan tapi niye, agami kisah dunia mukte, Delhi te. Dipakai gotoba, dipakai gotok korah hobe.
ত্রিপুরা রাজ্যে মহামান্য রাজ্যপালের মাধ্যমে যে প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল গত 19 জুলাই দিল্লিতে চিঠি পাঠিয়ে আমরা এই মহাতী সমাবেশের মধ্য দিয়ে দিল্লি সরকারকে কেন্দ্র সরকারের কাছে আহ্বান জানাচ্ছি যে এই ত্রিপুরাল্যান্ড দাবি নিয়ে এবং ত্রিপুরার 12 লক্ষ আদিবাসীদের বিভিন্ন মৌলিক সমস্যা নিয়ে আগামী কিছুদিনের মধ্যেই দিল্লিতে সেই বক্তব্য দেওয়া হোক এই আহ্বান আমরা কেন্দ্র সরকারের কাছে আজকে এই মহতি সমাবেশের মধ্য দিয়ে আহ্বান জানাচ্ছি। আর এই ত্রিপুরার বামফ্রন্ট সরকার এবং ত্রিপুরার শাসক গোষ্ঠী সিপিআইএম তারা বলছিল, আগেও বলেছিল, এখনো বলছে, তারা বলছে এই আইপিএফটির অগ্রগমনকে, এই আইপিএফটির ত্রিপুরালীগ আন্দোলনকে আমরা রাজনৈতিক শক্তি দিয়ে তাদের মোকাবিলা করব। আমরা বললাম সিপিএম বন্ধু, আমরা বললাম জেএমপি বন্ধু, আপনারা পারলে রাজনৈতিকভাবে মোকাবেলা করুন। কিন্তু বন্ধুগণ, গত 1 বছর বিশেষ করে গত জুলাই মাসে আমরা যখন রাস্তার উপর আন্দোলন করলাম, তারা সারা ত্রিপুরা চষে বেরিয়েছিল, বলছিল এই রাস্তার উপর করতে দেব না, রেল করতে দেব না, যে কোনো মূল্যে রেল চলাচল রাখবো, যে কোনো মূল্যে বাস ট্রাক ট্রাক সমস্ত যানবাহন ন্যাশনাল হাইওয়ে 8 নম্বরে পড়বে চলাচল রাখবো। পারল কি কোথায় গেল ডিএমকে, কোথায় গেল সিপিএম এর ক্যাডার, কোনো চিহ্ন নাই। কাজে রাজনৈতিকভাবে মোকাবেলা বারবার সিপিএম করতে চালাতে শুরু করেছে। এই গত কয়েকদিনের ঘটনাতে এতে আমরা দেখেছি এই সিপিআইএম এবং জিএমপি চক্রান্ত করে আমাদের আইপিএফকে সমর্থকদের এমনকি নেতৃত্বদেরকেও তারা ওই জেলে পুড়ে দেওয়ার জন্য চেষ্টা চালাচ্ছে এবং তার এই ফলশ্রুতিতে আমাদের 11 জন কর্মী এখন জেল হাজতে বন্দী আছে। আরো কয়েকটা মামলা দাখিল করে এমনকি আমার জেলের আমাদের জেলার সেক্রেটারিকে পর্যন্ত তারা ধরতে চাইছে, গ্রেপ্তার করতে চাইছে। বন্ধুগণ, আজকে আমরা এই মহাতি সমাবেশের মধ্য দিয়ে বামফ্রন্ট সরকারকে এই আহ্বান জানাচ্ছি, আমরা হুঁশিয়ার দিব না, আহ্বান জানাচ্ছি আপনারা রাজনৈতিকভাবে গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আইপিএফটির এই অগ্রগমনকে প্রতিহত করতে পারে পারো করুন, কিন্তু রাষ্ট্রীয় শক্তি কিন্তু পুলিশে ব্যবহার করে এটাকে দমন করতে পারবেন না। রাজ্যের বামফ্রন্ট সরকার এই ত্রিপুরাতে তোমার সেন্ট্রাল জেল, ডিস্ট্রিক্ট জেল, সাব জেল সেখানে জায়গা হবে না। আমরা প্রয়োজনে আইন অমান্য আন্দোলন করে এই ফেসি শক্তি এইভাবে পুলিশকে আমাদের পিছনে লেগে দিয়ে অত্যাচার দমন করার চেষ্টা আমরা রুখে দেব। আগে বামফ্রন্ট রাজ্যের বামফ্রন্ট সরকার আপনারা পর্যালোচনা করুন, আপনারা রুখতে পারবেন না। পাহাড়ে গণমুখী পরিসর
শূন্য হয়ে গেছে, কোকে কে সভাসব মানুষ হাজার হাজার মানুষ এই কোয়ালের দাবিতে ভাই কেতিন স্বামী হচ্ছে, এটা আপনারা দেখতে পাচ্ছেন না? পাচ্ছেন কথা বলবো, শেষ করবো। একটু আগে আমাদের বোরল্যান্ডের মাননীয় নেতা উনি বলেছেন 2018 এই 2018 নির্বাচন আমাদের আইপিএফটির জন্য একটা অগ্নি পরীক্ষা, এই অগ্নি পরীক্ষাতে আমাদের পাস করতে হবে, উত্তীর্ণ হতে হবে। আমরা ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবিকে সামনে রেখে ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি নিন এই ফাইনাল আগামী বিধানসভা নির্বাচন যেটা 2018 ফেব্রুয়ারি মাসে হতে যাচ্ছে সেখানে আমরা প্রাণপণে নিজের পায়ের উপর দাঁড়িয়ে যা বড় চিহ্ন নিয়ে আমরা প্রাণপণ লড়াই করব। এমনকি সাধারণ আসন সহ এসটি আসন সহ সর্বোচ্চ সংখ্যক আসনে আমরা প্রতিদ্বন্দ্বিতা করব, আমাদের প্রার্থী থাকবে। একটা ভোট, 100টা ভোট, 10,000 ভোট, 1,00,000, 5,00,000 যা ভোট পড়বে ত্রিপুরাল্যান্ডের পক্ষে পড়বে বন্ধুগণ, তখন এই ত্রিপুরাতে ত্রিপুরাল্যান্ড চাইছে তুমি মোদী সরকার, তুমি অমিত শাহ, তোমরা সেটা রুখতে পারবে না, সেটা প্রমাণ করে দেওয়ার জন্য আমরা কারোর সঙ্গে যুদ্ধে যাব না, নিজের পায়ের উপর দাঁড়িয়ে যথাসাধ্যভাবে সর্বশক্তি প্রয়োগ করে আমরা আগামী বিধানসভা নির্বাচনে এককভাবে ধরব ত্রিপুরাল্যান্ড চাকরি। গুড নাইট। আনি লোকে লোকে সুগন কাছারি দে, আনি লোকে লোকে সুগন কাছারি কেন পাই নাই, আতামুসি নাই, ফিরি নাই, ফানি নাই, দেবা লেন্য তুবু নাই, ফিরি নাই, ফানি নাই, দেবা লেন্য তুবু নাই, ফিরি নাই, ফানি নাই, দেবা লেন্য তুবু নাই, যত হাম্বাই কোনো মাছা।